So are you all ready for Christmas, people? Show me thumbs up if you're ready. Come on. And show me two thumbs up if you're ready and excited. Okay. Mama Choi is giving is no, you're not Mama Choi. Tell me your name, please. Ma'am, my name is Ashpa. What's your name? Ma'am, my name is Ashpa Parveen. Ashpa. Okay, how do you spell it? I'll just change it here. Aapna spelling batao, bata name ka? Ma'am, A-S-H-P-A, Ashpa, P-A-R-V-E-E-N, Parveen. P for ball or P for parrot? B for ball likhoge, P for parrot. A S H ke baad. A B S H. B A. Okay, B A. So it's Asma, right? Ma'am, Ashpa. Ashma, right? Okay. A S H B A. Okay. Right. So Ashpa was very very happy. Should we do thumbs up? All right. And we have a few messages in the chat. Merry Christmas to you also, Vidanshi. Okay, we have Vidan. Yes, Pritika. Ma'am, थोड़ा सा late join हुए थे आप क्या बता रही हैं? Sorry. हम थोड़ा सा late join हुए थे आप क्या बता रही हैं? Nothing. I was just asking about the Christmas. We haven't started. Merry Christmas, ma'am. Merry Christmas to you also, and a beautiful Santa caps. We all, I can see so many. Danchi also. Sophia is dressed up like a Santa for us. So Sophia, where's my gift? Naved is wearing the beautiful cap, huh? Ma'am. Okay, you're offering it. Wow, thank you. That's beautiful. You're looking very nice as a little Santa with a beautiful basket. Great. So we have a little Santa with us to grant our wishes, huh? Okay, Zainab wants to say something. Where is Zainab? How come I don't see her? Is she signed out or what? I don't see Zainab here. Keshav, you speak in my name. I look if she's here. I can tell you my Christmas plan. Sorry? I can tell you my Christmas plan. Just a second, beta. Yeah, Keshav, now ask. You were asking something. Where is he? I am not asking anything, but I want to tell my Christmas party plan. Oh, please go ahead and share. I wake up in morning and do my hygienic work. Then I bath and brush, drink milk, eat, have breakfast. At night, I become and little tiny elf and enjoy the party. And the party menu was full of tasty food. Okay, tasty, yummy food. So, party kar li aapne ya abhi karni hai? Karni hai. Because Christmas Eve to aaj hai na. And tomorrow it will be the Christmas, right? So, how do you know food is yummy? Abhi to aapne khaya bhi nahi. Okay, hum order karne wale hai. अच्छा क्योंकि हम ऑर्डर करेंगे तो हम अपना फेवरेट कर रहे हैं हाँ सो वी नो इट विल बी यम्मी ओके ग्रेट ओके यस ज़ैनब विदांशी आई हैव सीन योर मैसेज यू हैव रिटन अ लेटर टू सांता मैम दिस इज फॉर यू ओह थैंक यू दोज आर ब्यूटीफुल रेड फ्लावर्स हाँ ओके यू मेड इट अ व्हाट जस्ट अ सेकंड लेट मी पुट यू इन द स्पीक ऑफ यू इट विल बी then okay so these are the ones made all right thank you
No, ma'am, and हमारे घर में पहले से रखे हुए थे. Okay. Fine. It's looking nice and it should also go to you. Okay. Thank you, ma'am. That's for both. Yeah. Okay. Thank you for that. Yeah. Okay, ma'am. Thank you. Okay, and then we have Vedanshi who wants to share. Vedanshi, unmute. Yes, ma'am. Yeah, so you've written letter to Santa. Okay. You yes. want to read it? Yes, ma'am. Okay, please go ahead. Send. Yeah, you can read it. A letter to Santa. Dear Santa, this year was a grateful one for me. Although I got many gifts this year, but I have some wishes from you and I want you to make them. True, I want you to end up this coming of monstrous diseases year to year in different costumes. I wish you stop all of these problems and diseases, epidemics and pandemics, and please give us back our old days so that we can out, we can play, we can go to school and enjoy more and more. And we can live a life freely without any fear and can make ourselves socially, mentally and physically more healthy. Please, Santa, make my all wishes come true. I'll be very grateful to you. Love you so much. Thank you, Santa. From Vedanshi Gupta. Wow. That's Bye nice. To all. That's nice, Vedanshi. So we want the fear basically to go away, right? Yes, ma'am. The fear will go away, everything will come back to normal. Very true. Yes, ma'am. Thank nice you, ma'am. Thought. Nice thought there. Thank you, ma'am. Okay. All right, people. So, with so beautiful thoughts and beautiful things from people, and especially with the beautiful day, Christmas Eve, what we can ask more but to communicate our wishes, hai na? So, we all are communicating it the way Vedanshi also communicated. And look, it goes with our topic also. Effective communicator, that's what you were doing. So, kaise hum communicate karte hain, kaise hum bolte hain, of course, that matters a lot. Right, but before I go on, there was one more person who had raised hand, Priyanshi and Pritika. Okay, Priyanshi and then Pritika. Ma'am, I have written a letter for Santa. Okay. Dear Santa, my name is Priyanshi Rawat and I am 8 years old. I live in Yamuna Vihar, New Delhi. I have been very good this year and have been thinking of what I have would like for Christmas. First, beautiful dresses. Second, Barbie dolls. Three, candies. And third, candies and chocolate. I am very excited for your visit and will leave out some snacks for you and your reindeer. Thank you. Lots of love from Priyanshi. Okay, nice. Pritika? Priyanshi, it has come second time by mistake. Ma'am, it is for you. Thank you so very much. Beautiful flowers. Ma'am, it is red and white. Yeah, and it's completely like a Santa clothes, huh? Yes, ma'am. So Priyanshi is a Santa for me, giving me Santa Claus colored flowers. Nice. Thank you. Welcome, ma'am. Okay. Are we? Ma'am, you have unmuted. Are we? Yeah. Ma'am, maine ek na bookmark banaya hai. Ek second, main dikhati hu. Okay. Okay, that's nice. You made a bunny rabbit. Cute one. Yes, it's looking nice. Yeah, it's looking pretty. Thank you, ma'am. I'm not with Anchi, sorry, Arvi. Yes.
मैम हमने एक क्रिसमस पे एक पोयम याद करी है, वो हम हिंदी में सुना सकते हैं? या श्योर यू कैन। ओके मैम। लाल टोपी लाल रुमाल सफेद दाढ़ी कोट लाल खिलौने चॉकलेट लेकर आया सेंटा, देखो देखो सेंटा आया मुस्का थैला भर का लेकर आया सेंटा, मुस्कान मुस्कान उसकी जैसे हरी भरी, पीठ पर थैला लेकर आया सेंटा, देखो देखो सेंटा आया। ओके नाइस, इट्स नाइस यश। कुमकुम। यस मैम। या मैम हमने लाइंस प्रिपेयर करी है। ओके प्लीज गो अहेड। गुड मॉर्निंग मैम एंड हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज कुमकुम, आई एम स्टूडेंट ऑफ थर्ड बी। टुडे आई विल टेल यू अबाउट सम लाइंस ऑफ क्रिसमस। Christmas might be the celebration, the birth of the Christian community, Messiah, Jesus Christ, but it is now celebration by people from other communities all over the globe. Kindness and love are what make the celebration more fulfilling. Then over people decorate their homes and the area nearby with the decorate pink trees and glamorous lights. The 25th December, which is Christmas Eve, when all the Christians generally start their customs and traditions. Okay. Nice. Arika? Yes, ma'am. Ma'am, I show my Christmas tree. Okay. One second, ma'am. Ma'am, it is my Christmas tree. Oh, so pretty, so delicate also, huh? Thank you, ma'am. This is tulsi plant or which plant that you've decorated? Ma'am, it is tulsi plant. I felt so. It's looking very nice. Thank you, ma'am. Yeah. It's gone. Arvi, can you focus it once again? Just focus it once again. My son wants to see it. Tulsi plant. Looking nice? Okay. Thank you, Arvi. Keshav? Ma'am, हमें भी अपना क्रिसमस ट्री दिखाना था. Okay. So you have taken some plant and decorated. Wow, that's nice. I can see bells, the light. Okay, those are disco lights that you've put. Yes, ma'am. Changing colors. So in the night, it will be more visible. So pura full-fledged party mode hai Keshav ka, huh? Yes. Wow, that's nice. Okay. You may mute yourself, Keshav. Okay, people, so it's amazing to see you all getting ready for the beautiful festival again, meant majorly for all of us, right? We all are excited for Christmas. Okay, Azba also wants to share. Azba, then we begin with the class. Okay. Okay. This is looking nice. It's beautiful, dear. Thank you, ma'am. And your balloon with Santa is also very beautiful. Thank you, ma'am. It's
looking nice. Okay. So now we begin with the topic for today. ठीक है अब आज हम सब क्रिसमस के ऊपर देखो कितने अच्छे से अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं बिकॉज हमें पता है हमने क्या बोलना है. सो कैन यू सी कॉन्फिडेंस आ रहा है, कैन यू सी क्लैरिटी है. तो यही सब हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था ना कि हम इफेक्टिव स्पीकर्स कैसे बन सकते हैं जब हमें क्लैरिटी हो या हम वो बात बोले जो सामने वाला सुनना चाहता है, राइट. दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें, बी एम्फोथाइज विद देम, राइट. थॉटफुल, सोच के बोलना. ऐसे ही तो नहीं बोल रहे ना हम कुछ भी, सोच के बोल रहे हैं ना कि हम क्या बोलना चाहते हैं. तो ये सारे स्किल्स इफेक्टिव कम्युनिकेटर्स के होते हैं. And today you all were like that. So amazing. Please clap for yourself. You all were effective communicators as speakers today. अब हम क्या करेंगे, अब थोड़ा सा हम ट्विस्ट लाएंगे. मैं आपके साथ सिचुएशन शेयर करूंगी और आप ये बताओगे कि आप कैसे अपने पॉइंट ऑफ व्यू को या अपनी बात को इफेक्टिवली कहोगे ताकि वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन हो सके. ठीक है तो आई विल शेयर सिचुएशंस विद यू. फॉर एग्जांपल लेट्स से यू आर टॉकिंग टू योर फ्रेंड अबाउट लेट्स से अ टॉय. वो कोई टॉय लाए हैं, वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं, बात कर रहे हैं उसके बारे में. तो आप क्या करोगे, आप क्या बात करोगे, कैसे बात करोगे, आपका बॉडी लैंग्वेज कैसा होना चाहिए. तो आप वर्बल नॉन वर्बल दोनों चीजों के बारे में सोचकर मुझे बताओ. सो व्हेन द कॉन्वर्सेशन इज गोइंग ऑन हाउ यू वुड बी बिहेविंग और एक्टिंग इन दैट सिचुएशन. ओके सो हु वुड लाइक टू आंसर. ओके वी हैव टू पीपल. सो लेट्स गिव केशव एंड देन प्रतिका. यस केशव. Keshav, unmute, but I've sent you the prompt. Yes, ma'am. Thank you. Ma'am, अगर हम इस टॉय के बारे में बात कर रहे थे, तो सबसे पहले हम अपने दोस्त को पहले तो हाय या हेलो में से कुछ बोलते, then हम उसको बोलते कि आप अपने घर पे कोई नया टॉय लाए हो. नहीं वो आपसे तो बता रहा है, वो ऑलरेडी बता रहा है कि मैं नया टॉय लाया हूँ, अब आप क्या करोगे. So you talk your bit. He is sharing about his toy, do you know? तो पहले तो हम उसे जैसे कहते हैं ना very good, ये आपके पास कैसे आया, आपको ये किस लिए मिला, ये सारी बातें करेंगे. हम टॉय के बारे में जानेंगे उससे okay. ये क्या है, इसमें क्या क्या इफेक्ट्स हैं, ये क्या क्या कर सकता है, व्हाट्स द एबिलिटीज. एंड एट द एंड ऑफ द कॉल हम ये एंड ये कहेंगे मैनी मैनी ऑफ लव बाय केशव. ओके और जब वो बता रहा होगा टॉय के बारे में तब आप क्या कैसे क्या करोगे और कैसे रिएक्ट करोगे सिचुएशन में. ये तो आपने उससे पूछा ठीक है कि ये टॉय आप कहाँ से लाए, ओके इसके क्या क्या फीचर्स हैं एंड द टॉय इज रियली नाइस, ये आपने उसको बोला ठीक है. जब वो बता रहा है अपने टॉय के बारे में तो आप क्या करोगे, व्हाट विल यू बी डूइंग देन. हम उसकी बातों को बड़े सुनेंगे और उस पे रिएक्ट करेंगे हल्के हल्के. जैसे उसने कहा ये लाइट को मतलब ये मिनी मिनी जो होते हैं ना वो डिस्क प्लास्टिक डिस्क को शूट करता है तो मेरी रिएक्शन होगा वाओ. अगर इस वो कहेगा कि इसमें लाइट जलती है मेरा रिएक्शन होगा ओह. हम रिएक्शंस देंगे तो यानी कि आप ये रिएक्शंस इसलिए दोगे ताकि उसे रियलाइज हो कि आप उसकी बात को सुन रहे हो पूरा, राइट. ओके सो व्हिच मींस कि जब वो बोल रहा होगा तो आप उसकी बात को ध्यान से सुन रहे होगे और अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड करोगे. ओके फाइन. प्रीतिका नॉट केशव इट हैज कम अगेन. मैम हम क्या करते कि पहले जो बोल
जब बता रहा होगा वो दिखाएगी हमें पहले, तो हम बोलेंगे वाओ कितना अच्छा टॉय है, एंड मैम वो जब हमें बताएगी तो उसके बारे में हम रिएक्ट करेंगे. जैसे अगर उसने बोला कि ये इतने रुपीस का है, मैंने ये यहाँ से खरीदा, मेरे को इन्होंने दिलाया, तो मैंने बोला अच्छा एंड ओ ये तुमने किसे किसने दिलाया तुम्हें ऐसी. मैम राइट, तो इसका मतलब आपको दो चीज जाननी है, और ये केशव ने भी कहा आप क्वेश्चन भी करोगी. राइट, अगर कोई चीज आपको जाननी है तो आप क्वेश्चन भी करोगे, नहीं तो आप पूरे ध्यान से सुनोगे. ओके, अब जब हम सुनेंगे तो सुनने के लिए जस्ट थिंक इन योर माइंड कि हमारा बॉडी कैसा होना चाहिए, बिकॉज हम नॉन वर्बल तरीके से भी तो सुनते हैं ना, बात भी करते हैं, तो उस टाइम सोचो नॉन वर्बल कॉम्पोनेंट कैसा होगा. फॉर एग्जाम्पल आई कॉन्टैक्ट, जेस्टर्स, बॉडी लैंग्वेज, पोस्चर, ये सब सोचो. तो जब आप बात कर रहे हो तो कैसा होगा, फर्स्टली आप उस पर्सन को फेस करोगे. राइट, आई कॉन्टैक्ट वॉज इम्पॉर्टेंट इफ यू रिमेम्बर. तो बोलने के साथ साथ आपको आई कॉन्टैक्ट मेंटेन रखना है, अपने बॉडी को स्ट्रेट रखना है, क्योंकि अगर हम ऐसे यहाँ बार बार टाइम देख रहे हैं, हम इधर उधर देख रहे हैं, तो हम क्या दिखा रहे हैं, हम उसकी बात में इंटरेस्ट नहीं ले रहे, तो वो भी रॉन्ग है. तो यानी अपने बॉडी लैंग्वेज पे भी हमें ध्यान देना है. ओके, एंड यस एज यू सेड कि बीच बीच में आप बोलोगे, बट अप्रोप्रिएट चीज बोलोगे और सही टाइम पे बोलोगे. ये नहीं कि वो इतनी ज्यादा हो जाए कि सामने वाला सोचे बिना बात के क्यों आंसर कर रहा है जब जरूरत नहीं है. राइट, तो अपनी टर्न पे बोलो, और तब बोलो जब रिक्वायर्ड है. अगर रिक्वायर्ड नहीं है तो मत बोलो. और जब हम ऐसे करते हैं ना ओके, या हम सिर्फ नॉड कर देते हैं, हेड भी हिलाते हैं, तो इसका मतलब हम सामने वाले की बात सुन रहे हैं. तो हमें जरूरी नहीं हम माउथ से ही बोले, हम नॉड करके भी, मतलब हेड को सिर्फ यस करके भी दिखा सकते हैं कि हम सुन रहे हैं. तो ये हमारा नॉन वर्बल कंपोनेंट में आ जाता है. ओके, अपार्ट फ्रॉम इट, यस व्हेन यू स्पीक यू सेड इट राइटली कि हम धीरे बोलें और प्रिसाइज बोलें कि सामने वाले को समझ आए. ओके, अब लेट्स से कि आपको एक फोन कॉल आता है, ठीक है, आपकी मम्मा से बात करनी है, वो आंटी ने, तो वो फोन करती है और आप फोन उठाते हो, तो आप उनको कैसे ग्रीट करोगे, हाउ विल यू टॉक टू हर ऑन द फोन. आई वांट अदर्स टू आंसर. ओके ऋषित प्लीज अनम्यूट. यस ऋषित, मैं पहले हम उनको नमस्ते करेंगे, उसके बाद उनसे पूछेंगे कि आप कहाँ पर हो. ओके, आप उनसे ये भी पूछ सकते हो ना कि आंटी कैसे हो, घर पे सब ठीक है. राइट, क्योंकि हम ऐसे बात करेंगे तो हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन में अपनी फीलिंग्स दिखा रहे हैं, तो हम उनको केयरिंग दिखा रहे हैं, दैट वी केयर फॉर द पर्सन. सो वी शुड डेफिनेटली आस्क द पर्सन हाउ आर यू डूइंग, हाउ आर थिंग्स एट होम. ओके, अब उसके बाद लेट्स से उन्होंने आपकी मम्मा से बात करनी है, ठीक है, और आपकी मम्मा उस टाइम पे घर पे नहीं है, फिर आगे क्या करोगे, अब क्या बोलोगे आंटी को. मैम बोलेंगे कि आंटी हमारी मम्मा घर पे नहीं है, फिर आगे बस फोन रख दोगे. मैम जब वो आएंगी आंटी को बता देंगे. आंटी को बता दोगे या आंटी को बोलोगे आंटी जब मम्मा आएंगी तो मैं बात करा दूंगा. यस मैम. ओके, अब याद कैसे रखोगे कि आंटी का फोन आया था और मम्मा को मैसेज देना है, क्योंकि हम भूल भी सकते हैं, सोचो. मैम नाम पूछेंगे. किसे पूछोगे, बात तो आपने की. आंटी से. आंटी से क्या पूछोगे, आपने तो खुद आंटी को कहा कि मम्मा आएंगी मैं बात करा दूंगा. थिंक एवरीवन थिंक, कैसे याद रखोगे कि हमने आंटी को प्रॉमिस किया कि मम्मा आएंगी तो हम बात करा देंगे, क्या करोगे सोचो. लुनाशा मैम हम याद रखेंगे. या नहीं, लेट्स से कि कोई आप होमवर्क करने बैठे, ठीक है, तो होता है ना माइंड से स्लिप हो गया, तो फिर क्या कर सकते हो कि माइंड से स्लिप ना हो और जब मम्मा आए हम बता दें. हम उनका नंबर सेव कर लेंगे. नंबर तो मम्मा के पास वैसे भी होगा.
सोचो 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 आरिका। मैम हम एक पेपर पे लिख लेंगे। वाओ दैट्स नाइस। हम एक नोट या मैसेज एक पेपर पे लिखकर ऐसी जगह पे रख लेंगे जहां हम हमारी जनरली आईज जाती हैं, या फिर अगर आपके पास स्मॉल फ्रिज मैग्नेट्स हैं तो आप वो फ्रिज मैग्नेट के साथ वो पेपर फ्रिज पे लगा सकते हो कि मम्मा आएंगी तो मुझे याद रहेगा, मैं फ्रिज मैग्नेट से उन्हें दे सकता हूँ या दे सकती हूँ मैसेज, राइट? सो यस यू कैन डेफिनेटली डू दिस। और अगर लेट्स से ये बोलने से पहले कि आंटी मम्मा आएंगी मैं बात करा दूंगा या मैं बात करा दूंगी, आप उनसे एक बार पूछ भी सकते हो आंटी कोई इम्पोर्टेंट काम था, मम्मा के लिए कोई मैसेज है तो आप बता दो, मैं उन्हें दे दूंगी या दे दूंगा। तो अगर आंटी वो मैसेज दे देती है आपको तो आप वो मैसेज लिख के अपने पास रेफ्रिजरेटर या किसी भी एक्सेसिबल एरिया पे लगा दीजिए। अगर वो कहती है नहीं मेरे को बात ही करनी है तो आप ये लिख के लगा सकते हो कि व्हेन मामा कम्स शी हैज टू कॉल दिस पर्सन। तो आपको दोनों तरीके रखने चाहिए। तो पहले एक बार आपको पूछ लेना चाहिए इफ देयर इज सम इम्पोर्टेंट मैसेज व्हिच शी वांट्स टू गिव, तो वो आपको दे दे, आप कम्युनिकेट कर दोगे, राइट? तो उसके लिए भी आप उसको लिख के रख सकते हो अपने पास सो दैट यू कैन रिमेम्बर giving it to your mama. Okay, yes, Pritika? Ma'am, ये तो हमारे साथ बहुत बार हुआ है कि किसी हमारी नानी या किसी का कॉल है एंड मम्मा घर पे नहीं है, तो हम उनसे बोलते हैं पहले हाँ नानी नमस्ते, ठीक हो आप और घर में सब ठीक है? तो वो बोलती है आपके मम्मी है घर पे? तो मैं बोलती हूँ अभी तो मम्मी घर पे नहीं है लेकिन जब आएंगी तो मैं बता दूंगी, कुछ काम था आपको इम्पोर्टेंट। तो फिर अगर वो बोलती है तो मैं मम्मी को बता देती हूँ, अगर नहीं बोलती तो मैं वैसे भी मम्मी को बता देती हूँ। ऑलराइट ग्रेट। ओके केशव कैन की ओके अनम्यूट, लेट्स वी विल टेक वन मोमेंट। यस मैम। या यू वांट यू सेड यू वांट टू शेयर समथिंग। यस मैम जैसे आप अभी हमें ये टॉपिक करवा रहे हो इफेक्टिव स्पीकर, तो पार्क जब भी हम 4:30 हम रोज पार्क जाते हैं और 6 बजे तक हम खेलते हैं, तो सिर्फ हम ही एक हमारी पूरी टीम में एक ऐसे स्पीकर है जिसके बात को सब सुनने आते हैं। That's nice. और सब मेरे पीछे ही पड़ जाते हैं। That's nice. You should be happy about it. नहीं पड़ते पीछे मेरे। Okay. That's nice. ओके सो नेक्स्ट इज लेट्स से कि आप मैच खेल रहे थे एक टीम के साथ, आपकी टीम हार जाती है, तो अब आप विनिंग टीम को क्या बोलोगे और कैसे बोलोगे? यश? यस मैम। सो व्हाट विल यू से टू द विनिंग टीम? यस मैम हमने अच्छे से समझ में नहीं आया। आप मैच खेल रहे थे, आपकी टीम हार जाती है, दूसरी टीम जीत जाती है, तो अब आप विनिंग टीम को क्या बोलोगी? विनिंग टीम को मैम हम ये बोलेंगे कि हम हार गए हैं तो क्या हुआ, हम अगली बार जीतेंगे, अगली बार अच्छे से खेलेंगे। ये इफेक्टिव कम्युनिकेशन हुआ या ये फाइट हुआ? नो मैम। तो सोचो अगर मैं फर्स्ट आ गई, ठीक है, और आप मुझे कह रहे हो कोई बात नहीं अगली बार मैं फर्स्ट आ जाऊंगा। यस मैम। तो ये तो फाइट जैसा सिनेरियो हो गया ना, कंपटीशन। नो मैम हम सामने वाली टीम को हम उनको कहेंगे कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप लोग जीत गए हो, आप बहुत अच्छी तरह से खेले, हम अच्छी तरह से खेले, आप भी खेले, हम भी खेले, दोनों अच्छी तरह से खेले। राइट सो डेफिनेटली यस, जब कोई टीम जीतती है अगर हम हार भी गए हैं तो ट्रू स्पोर्ट्समैनशिप क्या होती है, आप उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करो और उनके एफर्ट्स को अप्रिशिएट करो कि उन्होंने गेम में क्या चीज थी जो अच्छी करी, एंड यू रियली अप्रिशिएट इट, यू रियली लाइक इट। ओके अगर आप ये कहोगे कोई बात नहीं अगली बार मैं कर लूंगा, या सो अपने मन में सोचोगे मैं क्यों नहीं जीता, मैं भी जीत सकता था, ये क्यों हुआ,
तो उसमें क्या है ना, इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं आएगी. ठीक है, हम अपने पे कोशिश कर सकते हैं नेक्स्ट टाइम. हमें अपनी गलती भी समझनी चाहिए कि क्या रॉन्ग हो गया जो हम नहीं जीत पाए. बट उस मोमेंट पे जब कोई टीम जीती है तब आप उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करो. वापस आकर आप सोचो कि आपके टीम में प्रॉब्लम आई थी या आपकी तरफ से प्रॉब्लम आई थी और कैसे आप उसे ठीक कर सकते हो. बट एट दैट टाइम यू शुड डेफिनेटली कॉन्ग्रेचुलेट द पर्सन, हाई फाइव दो करो उसके साथ, या फिर उसको बताओ यू नो हाउ द टीम वॉज गुड, वॉट वॉज गुड अबाउट देयर प्लेइंग. तो अप्रिशिएट देयर एफर्ट, अप्रिशिएट देयर गेम कि उसमें जेन्युइनली क्या आपको अच्छा लगा था. ओके, ऑलराइट. Now lastly, let's say you have a fight with somebody. Now how will you communicate in that sense? अगर आपकी let's say लड़ाई हो जाती है अपने best friend से किसी बात पे, तो कैसे handle करोगे? Vedanshi? Ma'am, please repeat. आपकी लड़ाई हो जाती है बेटा अपने friend से, तो आप कैसे handle करोगे? मैम उससे थोड़ा गुस्सा हो जाएंगे. गुस्सा होने से इफेक्टिव कम्युनिकेशन होगी, आर्गुमेंट्स होंगे. मैम जो बातें हैं वो कहेंगे जिस पे हम लड़े हैं. राइट, सबसे पहले आप अपनी फीलिंग्स शेयर करोगे और बात करोगे, क्योंकि अगर लड़ाई करोगे तो फायदा नहीं है, वो तो बढ़ती जाएगी. राइट, बट अगर मैं कहूँ मुझे कैसा लग रहा है या मुझे क्यों गुस्सा आ रहा है या मैं उस मोमेंट पे कैसा फील कर रही हूँ, दैट इज वेयर द चेंज विल कम. ओके, तो ऐसे हीटेड सिचुएशन में फाइट करने से कुछ नहीं होगा, रादर शेयरिंग व्हाट यू फील एंड हाउ यू फील इज मोर इम्पोर्टेंट. ओके, नाउ आई रिक्वेस्ट यू ऑल जस्ट गेट अ शीट फॉर योरसेल्फ एंड पेंसिल. ठीक है, एक शीट ले आओ, छोटी शीट भी चलेगी, और एक पेंसिल. Why? I will give you certain instructions. आप उन instructions को सुनकर वो image बनाओगे. ठीक है, आपने एक image बनानी है. So quickly grab it. I'll count till 10 and then we begin. You want to the washroom? Go. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, so I can see Prithika and Sanam and Arika flashing the sheet, Lunasha. All right. Are we all ready with the pencil also? Okay. Ab main aapko instructions dungi. Aap wo dhyan se sunoge aur wo picture banaoge. Theek hai? सबसे पहले मेक अ सर्कल इन द सेंटर. सेंटर में एक सर्कल बनाओ. ओके, हैव वी मेड द सर्कल? शो मी अ थम्स अप. ओके, आफ्टर मेकिंग द सर्कल, सर्कल के ऊपर वाले साइड पे लेफ्ट कॉर्नर पे उसको टच करते हुए आपने स्क्वायर बनाना है. Okay, after making that square, circle के ऊपर थोड़ा सा touch करते हुए आपने square बनाना है. अब उस square के अंदर आपने दो small circles बनाने हैं. Yes, I can't see it abhi. Just make it, then I'll see it in the end. ठीक है? Two circles बना लिए square में हमने. Okay. अब उसके बाद हमने one more circle बनाना है
वो हमने बनाना है वो टू सर्कल्स के बीच में, लेकिन थोड़ा सा नीचे करके। स्क्वायर में जो हमने दो सर्कल्स बनाए हैं स्मॉल, उसे थोड़ा सा नीचे करके सेंटर में हमने एक और सर्कल बनाना है स्मॉल। फिर उस स्मॉल सर्कल के नीचे मुझे एक स्माइल कर्व बनाना है, एक स्माइलिंग कर्व बनाना है। जो मैंने छोटा सर्कल बनाया है सेंटर में थोड़ा सा नीचे करके, उसके नीचे आपने स्माइल कर्व बनाना है। डन, आई रिपीट यहां तक, ठीक है। सबसे पहले आपने सेंटर में एक सर्कल बनाया, उसके ऊपर की साइड उसको टच करते हुए आपने एक स्क्वायर बनाया, स्क्वायर में आपने टू स्मॉल सर्कल्स बनाए, फिर उसके नीचे वन स्मॉल सर्कल बनाया, उन दोनों के बीच में थोड़ा सा नीचे, उसके नीचे एक स्माइल कर्व बनाया। ओके, अब जो आपका स्क्वायर है, जो उसका ऊपर का साइड है, वहां पर उसको टच करते हुए आपने ट्रायंगल बनाना है। स्क्वायर के ऊपर की साइड को टच करते हुए ट्रायंगल बनाना है आपने। जस्ट शो मी अ थम्स अप अगर इतना हो गया है तो। ओके, कुमकुम हैज डन, ज़ैनब हैज डन, प्रतिका हैज डन, निष्का हैज डन, माशा हैज डन, राधा हैज डन, ग्रेट। अब वो सर्कल के आप नीचे वाली साइड आए, ठीक है। सर्कल के नीचे जो हमने बीच में सर्कल बनाया था ना, अब उस सर्कल को ऊपर तो हमने स्क्वायर वाला वर्क किया, अब उसके नीचे आइए और एक ट्रायंगल बनाइए जो सर्कल को टच कर रहा है। फिर से अब उस ट्रायंगल में फिर से टू आईज बनाइए, सर्कल बनाइए टू। अब दो सर्कल्स के बाद नीचे स्माइल कर्व बनाइए ट्रायंगल में, आफ्टर मेकिंग टू स्मॉल सर्कल्स, उसके नीचे स्माइल कर्व बनाइए। आई रिपीट यहां से अगेन, जो आपने सर्कल बनाया था सेंटर में, उसमें नीचे वाले साइड पर आप ट्रायंगल बनाएंगे सर्कल को टच करता हुआ, उस ट्रायंगल में आपने टू स्मॉल सर्कल्स बनाने हैं और उसके बाद उन दोनों के बीच में थोड़ा सा नीचे करके स्माइल कर्व बनाना है। ओके, अब ट्रायंगल जहां नीचे फिनिश होता है, जो ट्रायंगल का बेस है, उसके नीचे आपने बो बनाना है, सो हार्ट शेप बो। डन, आई रिपीट फ्रॉम द बिगिनिंग टिल एंड। तो ये आपका एंड है, मैं एक बार और सारा रिपीट कर रही हूं, तो आपका कुछ मिस हो गया है तो आप चेक कर लीजिए। सबसे पहले आपने सेंटर में सर्कल बनाया, उसके ऊपर आपने स्क्वायर बनाया टच करते हुए, स्क्वायर में आपने टू सर्कल्स बनाए, फिर आपने उन टू सर्कल्स के बीच में थोड़ा सा नीचे करके एक सिंगल सर्कल बनाया, सिंगल सर्कल के नीचे आपने स्माइल कर्व बनाया। ओके, अब स्क्वायर की ऊपर वाली साइड पर आपने ट्रायंगल बनाना है उसे टच करते हुए। अब जो हमने पहले सर्कल बनाया था सेंटर में, अब हम उसके नीचे वाले साइड पे एक ट्रायंगल बनाएंगे सर्कल को टच करते हुए। ओके, आफ्टर दैट उस ट्रायंगल में हमने टू सर्कल्स बनाने हैं छोटे और उसके नीचे स्माइल कर्व बनाना है, और जहां वो ट्रायंगल फिनिश हो रहा है, जो बेस है ट्रायंगल का, वहां पे हमने बो बनाना है, हार्ट शेप बो। ओके, क्लियर? कैन यू जस्ट शो इट ऑन द स्क्रीन नाउ, और एल्स आई विल शो द स्क्रीन कि क्या बनना चाहिए था,
और ऑल दोस पीपल जिनका इमेज सेम है जस्ट लेट मी नो. सो दिस इज व्हाट यू वर सपोज्ड टू मेक. Okay, is the screen visible? Naina, just a second. There is a network issue. Okay. This has to stop. Just reshare the screen again. There was a bit of a network issue, so I signed out and entered again. Just give me a minute. Okay, so I will just share the screen now for you to see ki kya picture banna chahiye tha. Okay, can you all see the screen now? It is showing to me now, it's visible. God. Just a second, this will just pop up unnecessarily. Okay. Yeah. Right. So this is what you were supposed to see, make. Kya aap ye bana paaye? Kya aapka picture aisa bana? Just show me a thumbs up agar aisa banaya hai aapne to. If it matches. Rishid, it matches the same way. Left, right, center, pura aisa hai aapka. Jo picture flash ho raha hai screen pe. Bolo, ma'am, thoda sa change ho gaya. Ma'am, thoda sa change ho gaya. Haan, thoda sa change. Kya reason ho sakta hai change hone ka, Rishid? मैम हमें लगा कि आप वैसे कह रही हो. राइट, आपको लगा तो यानी आपने अपने हिसाब से समझा. राइट यस मैम, मैम आपने बोला था कि इससे टिक टच होते हुए बनाना है, इसलिए हमने इससे टिक टच होते हुए बनाया. राइट, तो आपने समझा उस चीज को. लेकिन अगर आपको ठीक से समझना चाहिए था ऋषि, तो आपको क्या करना चाहिए था? मैम हमने दो दो बनाया है. मैं आपसे क्वेश्चन कर रही हूँ, अगर आपको समझना चाहिए था कि लेफ्ट साइड करना है, राइट साइड करना है, कितना टच करना है, तो आपको क्या करना चाहिए था? ठीक से पिक्चर ऐसे ही बने. मैं सुनना चाहिए था. सुनना चाहिए था और समझने के लिए और क्या करना चाहिए था? मैम कॉन्सेंट्रेट. ओके, तो हम यस, जब हमें कोई कुछ बोलता है, ऋषि आई वुड रिक्वेस्ट यू टू म्यूट नाउ. तो जब हमें कोई कुछ बोल रहा होता है, एक्टिव लिसनिंग का मतलब क्या है? पहली बात, आप ध्यान दो, कॉन्सेंट्रेट करो, और दूसरा, अपनी समझ से मत करो. हम मोस्ट ऑफ द टाइम अपनी समझ से कर रहे थे, तभी हमारी पिक्चर सेम नहीं थी. बट अगर आपको नहीं समझ आया कि वो टच कितना करे, कैसे करे, किस साइड से टच करे, तो उसके लिए क्या आप क्या कर सकते थे? क्लैरिटी लाने के लिए आप क्या कर सकते थे? सोचो, क्या कर सकते थे आप कि आपको क्लैरिटी मिले कि हमने सर्कल के कौन से साइड पे ट्रायंगल कितना बनाना है, कितना टच करे, क्या कर सकते थे आप? कैन एनीवन थिंक? नो, आप मुझसे सवाल कर सकते थे, आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते थे. मैम कितना टच करे, मैम कौन सा साइड टच करे,
मैम स्माइल जो है वो सर्कल को टच करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, राइट? तो एक्टिव लिसनिंग का मतलब क्या है? एक्टिव लिसनिंग का मतलब होता है कि जब आपसे कोई कुछ कह रहा है आप उसे ध्यान से सुनो, समझो। अगर कोई आपको डाउट लग रहा है या आपको लग रहा है आपको बात समझ नहीं आ रही तो उसे क्वेश्चन करो या उसको बताओ कि क्या आप ये कहना चाह रहे हो। हम मोस्टली जब लिसनिंग करते हैं ना हम अपनी समझ से करते हैं, अपनी अंडरस्टैंडिंग से करते हैं, तभी हम सामने वाले को समझ नहीं पाते। तो इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनने के लिए इफेक्टिव लिसनर होना बहुत जरूरी है। और इफेक्टिव लिसनिंग कैसे आती है? जब हम ध्यान देते हैं, जब हम समझते हैं, कहीं डाउट है तो हम सवाल करते हैं। ओके, सो दिस एक्टिविटी वॉज मेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड कि हम अच्छे लिसनर कैसे बन सकते हैं। बात सुन के, ध्यान देकर, सवाल कर कर और बात को एग्जैक्टली समझ कर, अपनी समझ से नहीं सामने वाले की, स्पीकर की समझ से, तो हम इफेक्टिव कम्युनिकेटर बन रहे हैं और इफेक्टिव लिसनर बन रहे हैं। ओके, विद दिस आई वुड लाइक टू वाइंड अप विद दिस सेशन। वी आर लेफ्ट विद वन लास्ट वेरी स्मॉल 2 मिनट्स टॉपिक, बट वील डू इट इन द नेक्स्ट क्लास, ठीक है? टिल देन आई वुड रिक्वेस्ट यू कि आप अपने बुक में से जस्ट डू दिस पेज फॉर गेटिंग मोर क्लैरिटी, आई टेल यू द होमवर्क। सो जस्ट डू पेज 79, 80 एंड 84 ऑफ योर बुक। ओके, ये आपका चैप्टर अदरवाइज बुक के अकॉर्डिंग कवर हो गया है, बट देर इज वन स्मॉल थिंग दैट आई वॉन्ट टू शेयर विद यू विच वील डू इट इन द नेक्स्ट क्लास। सो यू हैव टू डू पेज 79, 80 and 84 of your book. It is related to effective communicator. Okay? So enjoy your day. Have a wonderful, wonderful day and Merry Christmas to all of you. I'll just send you the prompt to unmute. Give me a minute. All right. So, see you all. Bye. Have a wonderful Christmas and enjoy. Right? Bye.